आज हम बात करने वाले हैं दोस्तों, यदि खाँसते समय दोस्तों पेशाब छूट जा रहा हो, तो काफ़ी लंबे समय से परेशान हैं दोस्तों, खाँसते वक़्त आपका पेशाब छूट जा रहा हो, तो होम्योपैथी की एक अच्छी मेडिसिन है जिसका नाम है दोस्तों कास्टिकम। 200 पार्क लीजिएगा सुबह-शाम। तो आप जो समस्या खाँसी से परेशान हैं और पेशाब छूट जा रहा है दोस्तों, ये आपका ठीक हो गया है। और चैनल पर नया है, प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर लें। थैंक यू सो मच।